We will soon be landing at Zurich Airport, the gateway to the Alps. The train is arriving at the final station. Please disembark. La navette arrive en gare. Veuillez descendre. Goodbye. Au revoir. Es gab einen Unfall auf der Straße nach Chamusi. Wir werden Warnzeichen aufstellen und eine Umleitung wird bald eingerichtet sein. Wie möglich einen Abschirmwagen. Können Sie mir den Krankenwagen von Monty schicken? Der von Chambéry hatte einen Motorschaden. Alpha 1 an die Zentrale. Bitte umgehend um den Krankenwagen von Chambéry. Das Opfer ist schwer verletzt und wird wahrscheinlich nicht überleben. Ich glaube, es ist ein Problem. Allerdings wird wirklich Zeit, dass wir nach Hause kommen. Ich hoffe, den Kindern geht es gut. It's sad. Tumhari asli kahani, zindagi, shouldn't have ended this way. शायद यही फर्क है रियल लाइफ और स्टोरी में फैक्ट और फिक्शन में हम जिंदगी को कंट्रोल नहीं कर सकते और अक्सर अंत वो नहीं होता जो हम चाहते हैं लेकिन ये सब हुआ कैसे कहते हैं जिंदगी बदलते देर नहीं लगती मुझे नहीं पता था कि एक एक्सीडेंट मेरी जिंदगी इस तरह से बदल देगा नहीं नहीं उसने कभी बोला नहीं आई लव यू नहीं नहीं वो कभी भी कहता नहीं आई मिस यू Thank you.
Armin, where are you? Armin? आज से 10 दिन पहले की बात है जब मैं शौंपुरी जाने के लिए बस से उतरा। That was the beginning. Hello, stranger. Surprise, surprise. तुम यहाँ क्या कर रही हो? कहाँ जा रहे हो तुम? शौंपरी. चलो तुम्हें छोड़ देती हूँ. Come on. What happened, David? Who got him here? He was found on the roadside, unconscious. Surprisingly, Frederick, no broken bones. Can you hear me? How are you feeling? What's your name? What happened? Are you Indian
हुआ क्या? Maybe it's a hit and run. हॉस्पिटल में जब मुझे होश आया तो मुझे कुछ याद नहीं आया. Did you see the vehicle? How did it happen? मैं सब कुछ भूल चुका था. Where are you from? Can you hear me? What happened? Let's be safe. I'm so happy for you. What do you want? मैं तुम्हें जानता हूँ. मैं रात भर उस लड़की के बारे में सोचता रहा लेकिन मुझे कोई भी जवाब नहीं मिला. मुझे बस इतना याद आया कि मेरा नाम शायद आर्मिन है और मैं पेरिस से हूँ. और इसके साथ साथ मुझे इस बात का भी एहसास हुआ कि मैंने कोई गुनाह किया. क्या गुनाह, कैसा गुनाह, मुझे कुछ याद नहीं था. डॉक्टर और पुलिस मुझ पर शक ना करें इसलिए मैंने उन्हें वही बता दिया जो वो सुनना चाहते थे. माय नेम इज डॉक्टर डेविड रॉय. आर्मिन सेलम. थैंक यू आर्यन. ओके. लगता है ठीक से गिरी नहीं हो वरना एक आध हड्डी तो टूटना चाहिए थी. हाँ, यू आर वेरी अनलकी, जस्ट कट्स एंड ब्रूजेस. सो हाउ यू फीलिंग? हाँ, लाइक अ पेशेंट इन अ हॉस्पिटल. डॉक्टर मैं यहाँ कब से हूँ? चार दिन. माइल्ड ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजुरी, एक्सीडेंट के बाद अक्सर ऐसे होता है. So where are you from? France, Paris. Doctor, मुझे यहाँ कौन लाया? A chauffeur, a cabbie found you. Somewhere near a church. मेरा कुछ सामान मिला? सिर्फ घड़ी अपने आप को बचा पाई है. I think I'll be able to discharge you. तो रिया को इन्फॉर्म करना चाहते हो? बेहोशी में तुम उसका नाम ले रहे थे. I love you. मैं तुम्हें हर नहीं करना चाहता. मैं यही आपसे पूछना चाहता था, क्या मैं एक फोन कर सकता हूँ? Yeah, sure. Bis später. Oh, der sieht aber gut aus. Was ist denn nur mit ihm passiert? Der Boy hat gesagt, auf einen Fahrrad. Hallo. Hi, it's me, Armin. Armin who? Medico. What are you talking about? Had a little accident. Shoot, accident? Who the fuck is this? No, I'm fine. You got a wrong number. Are you sure? Yeah, of course I am. Dekho, jitna jaldi kar sako. I'll wait for you in Champagne. Love you. Bye. Can I leave now?
That's about it. You can go. Thank you, Shuri. You wanted to see me? Yes, Doctor. Your friend must be relieved to hear from you. Quite. कब तक आ रही है वो? दो तीन दिन तो लग जाएंगे. Maybe more. एक्सीडेंट से पहले कहाँ जा रहे थे? ट्रेन स्टेशन. Zurich से फ्लाइट पकड़ने. इसका मतलब पासपोर्ट टिकट सब खो गया. अब क्या करोगे? यही सोच रहा हूँ. और कोई है नहीं who can help you? और किसी को नहीं जानता. अगर मैं तुम्हारी मदद करूं तो मेरे पैसे लेके तुम भाग तो नहीं जाओगे? उसके लिए भी पासपोर्ट चाहिए. नहीं. Okay, I'll see what I can do. मेरे झूठ ने डॉक्टर को मेरी मदद करने पे मजबूर कर दिया. What do you want? Why are you following me? Excuse me? अंग्रेजी नहीं समझती तो हिंदी जरूर समझती होगी. मेरा पीछा क्यों कर रही हो? मैं तुम्हें जानती तक नहीं हूँ, तुम्हारा पीछा क्यों करूंगी? तुम हॉस्पिटल में भी आई थी ना? तुम्हें कोई कंफ्यूजन हो रहा है? मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा है. तुम मेरे रूम के बाहर क्या कर रही थी? रूम के बाहर? ओ, यू मीन द होटल. मैं वहीं रहती हूँ. My God, you're really paranoid. Oh, अब तो मेरे होटल में भी रहती हो. सच सच बताओ, किसने भेजा तुम्हें मेरा पीछा करने के लिए? But जवाब दो. Now you stop following me, or I will call the cops. You understand that? Would you like some bread? Excuse me. Kannst du mir bitte ein Croissant mitbringen? Bonjour. Bonjour. Kavya Chaudhary. Pooja. Shakal se nahi lagta na. And that's Jean-Pierre. Hi.
Bern Museum as a curator. Were you in Bern? No? Not already? I can't believe it. Housekeeping. Later, please. There you go. You call me, I'll be there for you. I can pick you up, isn't it, Jean-Pierre? Sure. He's fine. Ça va? He's fine? He's fine. Okay, just calm down, please. We can go. Come on, let's leave them alone. She's weird. Doesn't want to help. You okay? तुम्हे तैरना ना आता हो तो पानी से दूर रहना चाहिए। मैं तैरने नहीं गया था, मेरा वहाँ पैर फिसल गया था। Whatever. क्या मैं जानता हूँ तुम्हें? मैं नहीं जानती। नाम क्या है तुम्हारा? पूछ रहे हो या डांट रहे हो? काव्या चौधरी। अपना नाम नहीं बताओगे? तुम करती क्या हो? तुम क्या करते हो डूबने के अलावा? सवाल पे सवाल जवाब नहीं होता। ओ, बर्न म्यूजियम में काम करती हूँ। वैसे तुम मेरे बारे में इतना कुछ जानना क्यों चाहते हो? ऐसे तो नहीं कि तुम हॉस्पिटल में भी आई थी ना? क्या? नहीं, झूठ बोलने की मेरी आदत है, लेकिन आज मूड नहीं है। मैं नहीं आई थी।
and stay away. काव्या चौधरी वही थी जो कह रही थी, लेकिन फिर हॉस्पिटल में उस रात वो थी या कोई और? मैंने आर्मिन सेलम को नेट पे ढूंढने की बहुत कोशिश की, गूगल, फेसबुक, लिंक्डइन। आर्मिन सेलम तो थे, लेकिन उनमें मैं नहीं था। मैंने अपने ईमेल एड्रेस भी याद किए, पटना थी। या तो मैं नेट पे एग्जिस्ट ही नहीं करता था, या फिर मैं किसी गलत आदमी को ढूंढ रहा था। Who was I and who were they? अगर जवाब था तो कहीं इन्हीं में था। काव्या, डॉक्टर रॉय, श्रेया, शॉम्परी। सिर्फ घड़ी अपने आप को बचा पाई है। डब्ल्यू के I'm fine, sir. Good evening. How can I help you? You look very familiar. Have you met before? Don't think so. No, cannot remember. Sorry. This is the only place where you make these watches, right? Absolutely. I'm sure then you can tell me whether this is an original piece or not. Let's have a look. If the watch is not sold here, it is definitely a fake. But I will have a look in my book. Mm. One sec, I will have a look. Thank you. Hello? Yeah? This is Pooja Warrior calling. Are you home? Sir, it's ours. It's a real one from us. Thank God. Thank you so much, sir. Pleasure. And this was built in the name of Warriors. Seefeldstraße 56. Thank you.
Yes, please. What do you want? Hi. Yes? Warrior? Sorry? Who are you looking for? The warrior stay here. Why? Zugensigen? Does he stay here? Used to, but not anymore. Used to, dead. Dead? When, how? I don't know. Used to, dead. But is there something about you? I told you he's dead. Gansi, it's better. Gansi, please go. Go. Thank you so much. There was just this guy who was just following me. Dead. Dead. Warriors. What? Accident dead. You got a wrong number. 56. Meri pehchan ab bhi us raat ki tarah gumnaam thi. Warrior mar chuka tha. और उसके साथ मेरे सुराग भी. कौन था ये वॉरियर जिसकी घड़ी मेरे पास थी? Used to, dead. Dead? और किसने मारा था उसे? शायद वो खुद ही. सवाल जिसके जवाब मेरे दिमाग में थे, तो मैंने अपनी जिंदगी के पन्ने पलटे और याद किया हॉस्पिटल में होश आने के बाद की हर बात को. और आवाज के पीछे से एक चेहरा अचानक सामने आया. उस दिन हॉस्पिटल में जिस नंबर पे मैंने अनजाने में फोन किया था, वो अनजाना नहीं था बल्कि फाबियन का था. फाबियन श्नाइडर, जो फेक पासपोर्ट बनाता था. हॉस्पिटल में मेरी पहली इंस्टिंक्ट वहां से निकलने की थी, और इसीलिए अब सारे सवालों के जवाब पेरिस में थे. Fabian. Yes. Who is this? Armin Selim. Do you know me? Remember me? Should I? What do you want? I want a passport. Go to the embassy. How much? You should know. When? Come on. Come on Tuesday. अब पेरिस है मेरी पहचान सिर्फ दो दिन दूर थी. सिर्फ दो दिन. A ship without sails, spinning in circles, round and around, feeling uptight. Not at all, 'cause tonight this frisky. मुझे लगा तुमने दूर रहने के लिए बात की. तुम लोगों की हर बात मानते हो. मैंने तुम्हें दूर रहने के लिए कहा था, अपने आप को नहीं. सॉरी, मैं हमेशा इस तरह, पर तुम कुछ ज्यादा ही उस दिन. तो अब सच बताना चाहोगी? सुन सकोगे? मैं बता चुकी हूं. क्या देख रहे हो? बहुत कुछ है देखने के लिए. रियली? अच्छी लग रही हूँ या बुरी? बुरी. अपना नाम नहीं बताओगे? अच्छा, ये तो बता दो, ये तुम्हारी शक्ल पे चोट कैसे? एक्सीडेंट. आर्मिन सेलम फ्रांस से हूँ वेकेशन पर.
खुश? एक्सीडेंट कैसे? हिट एंड रन. लाइफ इज अ हिट एंड रन आई गेस. लोग एक्सीडेंटली मिलते हैं और फिर गायब हो जाते हैं. फर्क सिर्फ इतना है कि शक्ल पे चोटें नजर नहीं आती. लगता है तुम भी किसी एक्सीडेंट से बचकर आई हो. इतना साफ नजर आता है? नहीं नहीं, अभी तक तो बची हुई हूं. लकी यू. राइट, और मे बी अनलकी मी. सब ठीक? मुझे लगा रिया अमीन कोई था वहां. कौन? I don't know. Maybe someone. कमाल, इतने सारे लोग यहाँ लगता है पब से बाहर जाते हैं. सिंगल मॉल्ट प्लीज ऑन द रॉक्स. और तुम क्या? We'll have a Glenlivet. Cheers. मैं अभी आई. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से. तेरी मोहब्बत से सांसें मिली हैं, सदा रहना दिल में करीब होके. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से. तेरी चाहतों में कितना तड़पे हैं, सावन भी कितने तुझ बिन बरसे हैं. जिंदगी में मेरी सारी जो भी कमी थी, तेरे आ जाने से अब नहीं रही. सदा ही रहना तुम मेरे करीब होके, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से. Thank you.
जन्नत है मांगी खुदा से तू वो मन्नत है तेरी वफा का सहारा मिला है तेरी ही वजह से अब मैं जिंदा हूँ तेरी मोहब्बत से जरा अमीर होके चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों करण तो इसका मतलब है कि मैं पागल हो गया हूं अब तक तो नहीं लेकिन पहले से हो तो पता नहीं यू नो इट टेक्स टाइम टू रिकवर फ्रॉम अ ब्रेन इंजरी आपको लगता है जो कुछ भी मैंने देखा वो सब हेलुसिनेशन था आई डोंट बिलीव दिस नथिंग वॉज फॉर रियल मैंने आपसे कहा ना कि मैंने उस लड़की को सड़क पर देखा था जिंदा और तुमने ये भी कहा कि तुमने उसे मरे हुए देखा अपने कमरे में आप कहना क्या चाहते हैं या तो तुम बहुत बड़े एक्टर हो या तुमने ऐसे कुछ किया जो क्या जो अगर ये लड़की तुम्हें बार बार नजर आ रही है इसका एक ही मतलब हो सकता है And I hope I'm not right. आप ये कहना चाहते हैं कि मैंने उस लड़की को मारा है लेकिन आप भूल रहे हैं कि आप ही ने मुझसे कहा था कि हेलुसिनेशन का कोई लॉजिक नहीं होता सो मैंने इसे कभी नहीं कहा या तुम सच में पेरिस से आए हो या मैंने एक गलत आदमी की मदद की है अमित सियोन पहुंचते ही मुझे याद आ गया कि फाबियन से मैं पहले भी फेक पासपोर्ट ले चुका हूं मुझे यकीन था कि फाबियन जरूर मेरे बारे में जानता होगा
हाय, मैं अंदर आ सकती हूँ? मैं तुमसे कुछ पूछना चाहती थी. क्या तुम्हारी जान को कोई खतरा है? मुझे क्यों? नहीं, जब भी तुमसे मिलती हूँ ऐसा चाहती क्या हो तुम मुझसे? What do you want? अगर मैं कुछ कहता नहीं हूँ उसका मतलब ये नहीं कि मैं कुछ जानता नहीं हूँ. पहले वो प्यार प्यार का नाटक, उसके बाद मैं तुम्हें जानती नहीं हूँ. प्लीज गेट आउट ऑफ हियर, आउट. I'm really sorry. पर मेरी समझ में ये नहीं आता कि तुम मुझसे बार बार मिलना क्यों चाहती हो. मैं तुमसे कुछ नहीं चाहती आर्मिन. जब भी तुमसे मिलती हूँ ऐसा लगता है कि तुम परेशान हो. लेकिन अगर तुम्हें पसंद नहीं तो मैं I said I'm sorry, Kavya. It's just that मेरा दिमाग इतना, इट्स ऑल्सो कांट एक्सप्लेन. क्या बात है आर्मिन, तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो? बताओ मुझे. तुम सुनना चाहती हो? जब मुझे हॉस्पिटल में होश आया तो मुझे सिर्फ इतना याद आया कि मेरा नाम आर्मिन है और मैं पेरिस से हूं. लेकिन मैं ये नहीं जानता हूं कि मैं क्या करता हूं और मैं यहां क्या कर रहा हूं. नथिंग. और उससे भी ज्यादा होश के साथ साथ मुझे इस बात का एहसास हुआ मैंने कोई गुनाह किया. गुनाह? कैसा गुनाह? पता नहीं, मुझे कुछ याद नहीं. और यही जानने के लिए मैं पेरिस जाना चाहता था. पासपोर्ट एक इशू था लेकिन वो भी मुझे मिल जाता अगर किसी ने पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया होता था. तभी तुम इतने सस्पिशियसली बिहेव कर रहे हो. और अब तो मुझे कुछ अजीब अजीब सी चीजें भी नजर आती हैं. तुम्हें याद है वो लड़की जो मुझे सड़क पर नजर आई थी? वो मुझे यहां शावर में मरी हुई दिखाई दी. और तुम भी थी. मैं भी. और फिर दोनों गायब हो गए. हाय, आई जस्ट डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग. बेहतर होगा काव्या कि तुम मुझसे दूरी रहो. देखो, मुझे पूरा यकीन है कि जब तुम्हें याद आएगा कि आर्मिन ने आखिर क्या किया है वो बुरा नहीं होगा. और वैसे भी कहते हैं ना कि आंखें कभी धोखा नहीं देती. मुझे मेरी आंखों पर पूरा भरोसा है. सब ठीक हो जाएगा आर्मिन. Thank you.
Who are you? Why are you after me? And you're alive. But all that blood. Of course I'm alive. What do you think? Main bhootu? Tumhe Hindi. Don't you remember? I told you I'm a linguist. तुम ऐसे बात कर रहे हो जैसे जानते ही नहीं हो. मैं तुम्हें जानता हूँ. करण, what's wrong with you? करण? करण नहीं, मेरा नाम अरविंद है. तुमने तो करण बताया था. मैंने कब बताया तुम्हें? मैं तो तुमसे कभी मिला ही नहीं. Of course तुम करण ही हो. तुम मुझे कैसे जानती हो? Why are you doing this? सुना नहीं तुमने? Just calm down. हम कुछ महीने पहले बस में मिले थे. On the bus to Bern. फिर? Nothing. We spoke about a few things. What things? कि तुम Bern में रहते हो, writer हो. करण, करण क्या? करण what? I can't remember. तुम झूठ बोल रही हो. तुम मुझे बार बार नजर आ रही हो. क्या चाहती हो तुम मुझसे? और मेरे कमरे में क्या कर रही हो? I was waiting for a cab. जब मैंने तुम्हें देखा, I was surprised to see you. करण? करण? मैंने आवाज दी, but Karan, stop. You ran as if you had seen a ghost. Why are you running? मैं away? तुम्हारे पीछे आई, concerned. Is everything fine? और दरवाजा खुला था, मैं अंदर आ गई. तुम्हारा नाम क्या है? रिया. रिया को इन्फॉर्म करना चाहते हो? डॉक्टर ने भेजा ना तुम्हें, है ना? मुझे किसी ने नहीं भेजा. तुम ये क्यों कर रहे हो? तुम यहीं रहती हो ना? ऑफ कोर्स. चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ. मैं चली जाऊंगी. मैं जानता हूँ. मैं छोड़ देता हूँ तुम्हें. If you insist. Wish you tell me what's wrong. What are you trying to prove? I really don't understand. तो तुम यहीं रहती हो? हाँ. क्या देख रहे हो? और तुम मुझे बस में मिली थी? हाँ, तुम्हें याद नहीं है? लुक, करण. करण नहीं, आर्मिन. ओके, लुक, वी हैड अ ग्रेट रैपोर, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ. बट इफ यू डोंट टेल मी, हुआ क्या? हाउ कैन आई हेल्प यू? आर यू लिसनिंग? Karan, Armin. All right, if you don't want to. Ria? Ria? दरवाजा तोड़ना चाहते हो क्या? इतना मिलना चाहते हो मुझसे? कहाँ थी तुम? तुम्हारा पीछा कर रही थी. अब क्या तुमसे पूछ के आना जाना पड़ेगा? क्या बात है, कुछ बताना चाहते थे? बैठो. समझ में नहीं आ रहा कि मैं किस पर यकीन करूं और किस पर नहीं. तुम्हें याद है वो लड़की जो मेरे कमरे में मुझे शावर में मरी हुई नजर आई थी? हाँ. आज वो मेरे कमरे में मुझसे मिलने के लिए आई. हाँ, तो वो जिंदा है? चलो अच्छा है, तुम्हारी कंफ्यूजन तो क्लियर हुई. नॉट रियली. क्यों? क्योंकि उसने मुझे बताया कि मेरा नाम आर्मिन नहीं, करण है. वो झूठ क्यों बोल रही है? हाँ, ये सब लोग मिलके तुम्हें जरूर फंसाना चाहते हैं.
ऐसा तो नहीं कि ये लोग तुम्हें किसी और के साथ कंफ्यूज कर रहे हो? जो हूबहू तुम्हारे जैसा दिखता हो। लेकिन मैं तो आर्मी नहीं हूं। या फिर करण? जानता हूं कि मैं कौन हूं। कौन हो तुम? मैंने उसकी बात पर जरा भी यकीन नहीं किया और मैं बिल्कुल सही था। मैं आर्मिन हूं, करण नहीं। मैं एक कॉन्ट्रैक्ट किलर हूं, एक प्रोफेशनल असैसिन जो पैसों के लिए लोगों की जिंदगी को खत्म करने का कॉन्ट्रैक्ट लेता है। An assassin who kills for money. Let him go.
तेरा साथ चाहिए मुझको इस काली रात में. फीवर तेरा चला है, दिल टूटा पड़ा है, दे दे दवा. फीवर तेरा चला है, दिल टूटा पड़ा है, दे दे दवा. अनजानी थी तुझको, हुआ क्या मुझको, मेरी नादानी थी. तेरा जो तुझे लाके अब जाऊं कहां, तेरे सामने चढ़िया दिल ऐसे हालात में, तेरा साथ चाहिए मुझको इस काली रात में. कहां मेरी है तू, जिंदगी सुना तू. Armin! मेरा लास्ट असाइनमेंट पेरिस से खत्म होने के बाद मैं ब्रियांस आया. इस बार मेरा कॉन्ट्रैक्ट एक बैंकर थी, बैंकर जिसका नाम रिया था, रिया वैगनर. मेरे लिए खूबसूरती आम बात है और खूबसूरत लड़कियां रोज की बात, लेकिन उस दिन समा कुछ और था. हाय. जिंदगी का इरादा भी कुछ और. लाइफ हैड अ डिफरेंट इंटेंशन. पहली बार मैं किसी को मारना नहीं चाहता था, मैं खुद जीना चाहता था. सो हाउ इज माइकल जी डूइंग? कुड बी बेटर. Nice to see young people around. Yeah, it is. And pretty. Thank you. Armin. Rhea. So, are you Indian? Racist? बहुत दिनों से हिंदी नहीं बोली. सिर्फ इसीलिए मुझसे बात करना चाहती हूँ. May I? Sure. So how do you manage Hindi? My father spent a lot of time in India. I was there with him. So where do you go when you go? Far away. Can people come there with you? Depends. Ha ha.
मीठा मीठा मिर्ची से भी तीखा तीखा तेरे बिल फीका फीका इश्क दुप नहीं सोर सोर करता है शोर शोर बिल तेरे पोर पोर इश्क अरे हम तेरे आया हुए घुंघरू बन के पाया हुए मर गए आए जालिम निगाहों से खारा खारा मीठा मीठा मिर्ची से भी तीखा तीखा तेरे बिल फीका फीका इश्क Tell me, तुम क्या करते हो? कुछ भी नहीं. सच? बिल्कुल भी नहीं. Talk. Do you know मैं क्या करती हूँ? मैं फिर भी तुम्हें प्यार करूँगा. तो क्या फर्क पड़ता है? Well, what if मैं कोई डेंजरस साइकोपैथ हूं. अगर मरना ही है तो तुम्हारे हाथ में क्यों नहीं. Really? Kill me. Love you. And here's your soup. Hi. So where does this cable car go to? It goes from Brienz to Hasliborn. Yes, that's the cable car. उसकी आंखों में इतनी सच्चाई थी कि मैं उसे झूठ नहीं बोल सकता था. मैंने उसे अपने बारे में सब कुछ बता दिया. कोई मुझे मारना चाहता है? Why? पता नहीं. We don't ask. We. तो तुम्हारे लिए सिर्फ एक काम है? You make it sound so routine. You just kill. और कितनों को मारा है तुमने?
काफी। क्या गलतियां माफ हो सकती हैं? Can the past be forgotten or forgiven? No, Armin. Just because you love me, मैं तुम्हें माफ कर दूं? I'm sure जिन लोगों को तुमने मारा है, they too must have loved someone just like me. नहीं, Armin. I will never forgive you. मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो माफ नहीं कर सकती थी। और मैं फिर क्या हुआ? वही याद करने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं कि कुछ गलत हुआ है। क्या हुआ ये पता नहीं, पर तुम्हें इतना तो यकीन आ गया ना कि तुम ही आर्मिन हो। लेकिन अगर रिया मुझे जानती है तो उसने अभी तक मुझे बताया क्यों नहीं? और वो ये क्यों साबित करना चाहती है कि मैं आर्मिन नहीं, करण हूं? Unless what? इसका जवाब तो वही दे सकती है। बस अब तुम ये नाटक करना बंद कर सकती हो। मैं जानता हूं कि तुम कौन हो। Come on, Armin. I mean, Karan. You're going through one of your phases. Why don't you sit? मैं जानता हूं तुम ही रिया हो, right? Of course, मैं रिया ही हूं। तुम अपने आप को भूल गए हो, मैं नहीं। And please, धीरे बोल। रिया, wait. Shh. Come outside. I said wait. Ria, wait. I said wait. Leave me. तुम अच्छी तरह से जानती हो that I am Armin and not Karan. मुझे सब याद आ गया, हमारा मिलना, our falling in love, सब कुछ। और जब तुम्हें मालूम पड़ा कि मैं कॉन्ट्रैक्ट किलर हूँ, क्या हुआ था हमारे बीच में आखिर में? Just let me go. Please stop. Have you lost your mind? We fell in love. और तुम कॉन्ट्रैक्ट किलर हो? मुझे डराना चाहते हो? मैं तुम्हें एक बार मिली थी बस में, that's the truth. So just stop. I'm Ria. Hi, I'm Karan. Hello. कहाँ से हो? तुम्हें हिंदी आती है? I'm a linguist. हिंदी भी आती है. मुझे भी. Ah. तो जीने के लिए सिर्फ यही करती हो या कुछ काम भी करती हो? I have a watch company in Shampuri. It's a Ria Wagner. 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 Yeah. What about you? मैं लिखता हूँ. I'm a writer. Okay. I'll keep this. Please, yeah. Ria, why would I lie to you?
मैंने अभी भी सब कुछ साफ साफ देखा था. Damn it! What is the truth? Please tell me the truth. Just calm down. तुम जितना याद करोगे उतना ही नहीं आएगा. So just let it be and it might all come back. अगर तुम रिया होती तो you would have got me arrested. लेकिन तुम रिया ही हो और मैं अरविंद या फिर करण. तुम करण ही तो हो. तुमने ही तो बताया था. In fact, you sent me some emails that. Hi. Hi. तुम दोनों ही दूसरे को जानते हो? Of course not. I'm Rhea. Kavya. तो ये है तुम्हारी फ्रेंड. लेकिन ये तो जिंदा है. मुझे लगा था कि मैं आर्मिन हूँ लेकिन रिया ने बताया कि मैं करण. पर तुम तो करण हो ही नहीं. तो फिर ये क्यों प्रूव करना चाहती है कि तुम करण हो? लेकिन हम बस में मिले थे. Why would he lie to me? I wonder why people lie. चलें करण या आर्मिन कहूं? तुम चलो मैं आता हूं. Sure. मैं तो भूल ही गई थी that you both are in love. तो तुम cool. She's polite. तुम मेल देखना चाहते हो? One you sent me? Je suis assez personne. Does he stay here? Oui. Yes. Which room? 323. But he's gone out. Okay. So can I wait here? Yeah, sure. Please. Okay. Thank you. Surprising. तुम्हें कुछ भी याद नहीं है? नहीं. तो शॉप पर क्यों आए? यही पता लगा रहा हूँ. कितने साल से रहती है यहाँ? बचपन से. क्यों? कभी ब्रियांस गई हो? No, never. कौन से बैंक में काम करती हो? Who told you I work in a bank? मेरी एक वॉच कंपनी है, Ancestral. Any more questions? सवाल तो बहुत है. Welcome. What can I get you? My identity. वो मेल दिखाओगी? One sec. Here. तुमने ये मेल्स 15 days पहले भेजे थे. पर इस मेल से क्या मालूम पड़ेगा? ये मेल तो कोई भी भेज सकता है. भेज सकता है और करण भी भेज सकता है. You said in the mail, तुम मुझे कुछ दिखाना चाहते थे. What is that? मुझे क्या पता? तुम तो ऐसे कर रही हो जैसे कि मैं वाकई करण हूं. अगर तुम अब भी बिलीव. एक मिनट. हम लोग बस में मिले थे. बस कहां जा रही थी? बर्न. कहां से? शांपुरी. Shampari to Bond. Current Bond. You check. I'll get you some juice. Thank you.
नींद नहीं आ रही थी, मैंने सोचा कि मैं क्या हुआ आर्मिन? मैंने कुछ नहीं किया कभी। क्या नहीं किया? कौन है ये? क्यों मारा तुमने इसे? मेरा विश्वास करो काव्या, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने इसे नहीं मारा और मैं तो जानता भी नहीं। मैं क्यों मारूंगा? इसकी बॉडी यहां क्या कर रही है? I don't know. I'm not killer. कौन विश्वास करेगा तुम्हारा? तुम तो करोगे? Of course मैं करूंगी, पर अब तो तुम मानते हो ना कि तुम्हारे खिलाफ कोई बड़ी साजिश चल रही है? इससे बड़ा कॉन्फर्मेशन और क्या चाहिए तुम्हें? I don't know. मैं क्या करूं? तुम्हें यहां से जाना होगा। कहां? हर तरफ जाल बिछा। I'm in a monster. और मैं अकेले कुछ। तुम अकेले नहीं हो? नहीं काव्या, मैं तो मैं इन सब में नहीं घसीटना चाहता हूं, बिल्कुल नहीं। क्या अब भी कहने की जरूरत है मुझे? मैं तुम्हारे साथ रहूंगी आर्मिन, कुछ नहीं होगा तुम्हें, मैं होने ही नहीं दूंगी। लेकिन इससे पहले हमें इसका कुछ करना होगा, ठीक है आर्मिन? आर्मिन चलो। जल्दी से पैक करूं, मैं तुम्हें 10 मिनट में मिलती हूं।
तुम मेरा पीछा कर रही हो? हाँ. ओह, दैट सिंपल. वी कैन मेक इट कॉम्प्लिकेटेड इफ यू लाइक. रियली? कॉफी पियोगे? नो, आई एम बिजी. अच्छा, कल? उसके लिए तुम्हें दोबारा मेरा पीछा करना पड़ेगा. Yes. Hello, stranger. Hello yourself. कुछ दिनों पेरिस में रहती तो भूल ही जाता. ऐसे कैसे भूल जाते? कुछ याद आया? I really missed you. And I found you. ऐसे ही रहो. चले. मेरी बाहों में दिन ढल जाने दो. होने दो सुबह. बैठे ही रहो. मेरी आँखों में दिल बह जाने दो. रोको ना लम्हा. एक दिन मिलना ही है. क्यों रह जाए फिर हम तन्हा. एक दिन मिलना ही है. क्यों रह जाए फिर हम तन्हा. Hi. See you tomorrow. Bye. What's up? God. अंदर क्यों नहीं आए? चलो. तुम्हारा सीओ का ट्रिप कैसा रहा? Amazing. फाबियन श्नाइडर से मिला. कमाल का रैकेट चलाता है फेक पासपोर्ट का. और लकी मी मिला भी. कम. तुम्हारी किताब में सभी कैरेक्टर्स रियल हैं, सिवाय मेरे. मेरी कहानी, मेरे कैरेक्टर्स और मेरी मर्जी. तुम्हें प्रॉब्लम है? अरे सिगरेट देना यार. तुम अपने सिगरेट हमेशा मेरे पर्स में क्यों रखते हो? क्योंकि तुम सिगरेट नहीं पीती. Is Karan here? Yeah, he's inside. Okay, shh. What? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karan. कुछ डालोगी क्या? Happy birthday to you. Grace, पर इसका बर्थडे तो कल है. अरे ये इसकी पुरानी आदत है. हर बार मेरे बर्थडे से एक दिन पहले विश करने के लिए आ जाती है. Yes. मुझे हमेशा सबसे पहले विश करना होता है. Okay, now this is the plan. Dinner at LaSalle, concert at Highland Stadion, and drinks at the rooftop bar. In short, आगे की 3 घंटे की बॉस मैं. No questions, no answers. चलें? पर ग्रेस हम अभी बाहर से आए हैं और किसी. No. The boss can beep you if you beep around with her. So let's get the fuck out of here. चलो. अरे वॉलेट तो लेने दो कम से कम. अरे मैं हूँ ना. Late as always. I have some news for you. What's that? मैंने अपना जॉब क्विट कर दिया है. Are you mad? You were so happy with your job. तुम्हारी सैलरी इतनी कमाल की थी. Why did you quit? नहीं नहीं. मैं चाहती हूँ कि मैं अपना सारा टाइम तुम्हें दूँ ताकि तुम अपनी बुक कंप्लीट कर सको. तुम्हें किसने कहा कि मैं अपनी बुक अच्छी तरह से नहीं लिख रहा हूँ? Why did you have to quit? I've made up my mind and there are no two ways about it. कर दिया तो कर दिया. So should we celebrate now? Yeah, sure. Let's celebrate. She said I'm real. Oh.
तुम मुझे अगर ऐसी देखती रहोगी तो मैं लिखूंगा कैसे? अगर मैं तुम्हें नहीं देखूंगी तो मैं जीऊंगी कैसे? सावली सी रात आएगी, मदहोशी में ये रात आएगी, तेरी मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि मेरी वाइफ ने अपना काम छोड़ दिया, लेकिन छोड़ दिया बिकॉज आई कैन राइट। प्लीज पूजा, मुझे लिखने के लिए तुम्हारा टाइम नहीं चाहिए, मुझे मेरा अपना टाइम चाहिए, माई ओन टाइम। पर मैं तो सिर्फ ये छोड़ दो यार। छोड़ दिया तो जी नहीं पाओगे। Excuse me? बहुत अच्छी तरह से जी लूंगा। You wanna try it? मुझे बात नहीं करनी। नहीं नहीं। You wanna try it? करण मुझे ये नहीं सुनना, मुझे बात नहीं करनी इसके बारे में, ठीक है? मुझे भी नहीं करनी है। और टाइम मुझे लिखना है। शांत हो जाओ तो वापस आ जाना। It's all over, Grace. ना मैं सोच सकता हूँ, ना मैं लिख सकता हूँ, ना ही मैं सांस ले सकता हूँ। She is literally colonizing my mind. Karan, she is just taking care of you. तुम इसे suffocation कैसे कह सकते हो? ध्यान रखिए तो भी problem, ध्यान ना रखिए तो भी problem. You know what? Love is about giving space and not occupying it. और मेरा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, शायद कभी कभी मुझसे ध्यान हटाने की जरूरत है। You know, जिस तरह से प्यार में होने की कोई वजह नहीं होती, उसी तरह से प्यार में ना होने की भी कोई वजह नहीं होनी चाहिए। होनी चाहिए और है, पूजा, और वो भी मुझे साफ साफ नजर आ रही है। पूजा प्लीज, पूजा वी आर जस्ट फ्रेंड्स। पूजा फ्रेंड्स, पूजा प्लीज नॉट हियर। फक फ्रेंड्स, पूजा प्लीज नॉट हियर। दैट्स व्हाट आई वांट टू बी, राइट? डोंट यू अंडरस्टैंड, ही इज अ मैरिड मैन, ही इज अ मैरिड मैन। बिच, पूजा छोड़ तो क्यों नहीं हो तुम हमें? व्हाई कांट यू जस्ट लीव अस अलोन? क्या लोगे उसे छोड़ने का? हां छोड़ो मेरा, लीव माय हैंड। फर्स्ट ड्राफ्ट के लिए अच्छा है, नीड सम पॉलिशिंग दो। ओह थैंक यू। हाय पूजा। Hi, Grace. It's so nice to see you. Karan was insisting that main uska first draft padhun. Of course. Main to hu hi nahi na padhne ke liye. Grace, tum padho. Grace, tum coffee piyogi? No, thanks, I'm fine. Of course, Pooja! Have you lost it? Dimag kharab ho gaya tumhara. I'm sorry, Grace. I'm very sorry. How dare you slap my friend? Say sorry. Say sorry right now. Fuck you! The both of you! I can't believe this. Same cheese? I'm sorry. Samajh bhi nahi aata tujhe? It's over. What? It's over. Dil hua dafan, jal gaya kafan. मिलके ना मिला क्यों बता दे वजह, हम तो थम गए गम में रम गए, तू मिलेगा कहाँ बस बता दे जगह, क्यों छोड़ गए मेरी बाहों में फिर।
तुम्हारे कमरे में रह गया था। क्या मुझे नहीं पता था कि निकोटीन इस तरह से इफेक्ट करेगा, मेरी याददाश्त वापस ले आएगा। अब समझ में आया मुझे कि मैं क्यों इतना इरिटेटेड रहता था। बिकॉज आई क्रेव फॉर सिगरेट्स। क्या कह रहे हो? यही कि जो चीज जान ले सकती है वो जान बचा भी सकती है। मुझे मेरी पहचान मिल गई है काव्या। I have finally solved it. What? जब मैंने रिया को सब कुछ सच सच बताया तो instead of forgiving me, she hated me. मैंने जिंदगी में पहली बार किसी को सच बोला लेकिन उसे झूठ सुनना था। I will never forgive you. जब रिया को सच मालूम पड़ा तो वो मुझे पुलिस के हवाले कर देना चाहती थी। मुझे हम दोनों में से किसी एक को चुनना था। मैंने खुद को चुना। They say love kills. It actually does. तुमने रिया को मार दिया। इसका मतलब है कि जिस रिया से हम मिले थे वो तो कोई और थी। पता नहीं लेकिन ये साजिश भी बहुत ही जल्द सुलझ जाएगी क्योंकि मुझे अच्छी तरह से याद है कि मैंने रिया को कहां मारा था। वहां जाकर ये साबित हो जाएगा कि मैं ही आर्मिन हूं। पर जब तुमने अपने दिमाग से खुद देखा है कि तुम आर्मिन हो और तुम्ही ने उस रिया को मारा है या जो भी, तो तुम अपने आप पर यकीन क्यों नहीं करते? क्यों जाना चाहते हो वहां? Why do you need confirmation? क्योंकि अब मैं दिमाग पर नहीं हकीकत पर यकीन करना चाहता हूं। Let's go. पूजा धीरे चलाओ। मैंने अपनी बुक को अपनी जिंदगी से जोड़ दिया। यू आर माई वाइफ पूजा। आई रिमेंबर एवरीथिंग। व्हाट वर यू वेटिंग फॉर? मैं इतने दिन सहन करता रहा, सहता रहा, ये सोच सोच के मरता रहा कि मैंने किसी का खून किया। और तुम
तुम सब कुछ जानते हुए भी और तुम मुझे मारना चाहती हो? मैं तुम्हें मारना चाहूंगी, मैं जो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती है, सब कुछ छोड़ चुकी है, जबकि तुम मुझे छोड़ के उस ग्रेस के साथ रहने लगे थे, मैं कैसे बर्दाश्त करती? Look, Karan. Please, एक सेकंड. Karan. Oh my God. What if? I know. I'm so happy for you, Karan. I've been dying to see this. Finally, the galleys. Market में कब आएगी? What if? Maybe in a few months. तुम जानती हो ये कॉपी में सबसे पहले किसको देना चाहता हूँ? मुझे, of course. Of course तुम्हें, लेकिन तुम्हारे से पहले. रिया को. What's it? What? She's been my inspiration. Karan, कहीं तुम उसे सच में प्यार नहीं करने लगे? Armin रिया से ही तो प्यार करता है, Grace. तुम Karan हो. मैंने कब कहा कि मैं Armin? You're so confusing. मुझे देखने दो. You know what? मैं कल सुबह सुबह शॉम पर ही जाना चाहता हूँ. ये बुक उसको देने के लिए जिसने मुझे इंस्पायर किया है. Great. वैसे भी मुझे मॉन्ट्रू जाना है, तुम शॉम पर ही उतर जाना. जब मैंने सुना कि तुम रिया से मिलने शॉम पर ही जा रहे हो, मुझे लगा मैं तुम्हें मना सकूं, इसलिए मैं तुम्हारे पीछे चली आई. It was just an accident, Karan. तुमने मेरे साथ जो कुछ भी किया उस दिन गाड़ी में, it all just came back to me, और मुझे खुद नहीं पता कि मैंने कैसे. जब हॉस्पिटल में तुमने मुझे नहीं पहचाना. What do you want? मैं तुम्हें जानता हूं. समझ गई थी कि तुम्हें कुछ भी याद नहीं, और फिर Armin. तुमने अपना नाम Armin से Armin बताया. मुझे पता चल गया था कि तुमने अपनी किताब के कैरेक्टर को अपनी हकीकत बना लिया है. जिंदगी से मुझे एक और मौका मिला था जिसमें मैं तुम्हारे साथ रह सकूं, और तुम मुझसे प्यार करने लगे थे. वो ग्रेस फिर से कहीं से आ गई और सब बिगाड़ दिया. She could never let us be. You know what? Karan बाहर गया हुआ है. तुम मेरे साथ कमरे में क्यों नहीं चलती हो? Yeah, sure. I'm sure he'll be very happy to see you. Yeah, let's go. Dad. तुम प्यार के नाम पर इस हद तक जा सकती हो पूजा? I don't believe you. प्यार में सब कुछ जायज है, ये सिर्फ एक कहावत नहीं है. हम जैसे लोगों में करने की हिम्मत होती है तभी कहावत बनती है. It takes courage to love someone who doesn't love you. मैं तुमसे प्यार करती हूँ क्योंकि करती हूँ, इसलिए नहीं कि तुम भी मुझसे प्यार करते हो. क्या तुम ये कभी समझ पाओगे? अगर तुम किसी से प्यार करते हो और उसके बगैर रह सकते हो तो शायद तुमने कभी किसी से प्यार किया ही नहीं. मैं कैसे जान के जी लूं कि मैं तुम्हें जानती ही नहीं, मैं तुम्हें छू नहीं सकती, मैं महसूस नहीं कर सकती. That I can't make love to you. Please, Karan, मत कहो. पूजा, सच यही है. Karan, please don't say it. हम साथ नहीं रह सकते. मत कहो, please. Karan. Please.
बस एक बार देख लूं तुम्हें, बस एक बार चूम लूं तुम्हें। सांसें यादें ना रहे इस प्यार में अपना सब मर मिटा, जो कुछ हुआ दिल का कसूर था तेरा मंजर मेरा जहां तो झूठा ही सही, बस एक बार प्यार कर ले। बस एक बार ढूंढ लूं तुम्हें, बस एक बार कह दूं तुम्हें। सांसें ना रहे यादें ना रहे को। इतना प्यार करने के बाद भी आर्मिन ने उसे मार दिया और पूजा ने प्यार के लिए अपने आप को। मैं अब भी नहीं जानता क्या प्यार में सही और गलत होता भी है। It's really sad. तो मैं कौन हूं? Who am I? तुम वही हो जो तुम रियल लाइफ में हो प्रिया। मैंने तुम्हारे रियल लाइफ कैरेक्टर को उठाकर अपनी बुक में डाल दिया। क्यों ना, जब हम बस में मिले थे तब मैं अपने कैरेक्टर्स ढूंढ रहा था, एंड व्हेन आई सॉ यू आई आई फाउंड माय कैरेक्टर। हॉस्पिटल में जब मुझे होश आया तो मेरी बुक, मेरे कैरेक्टर्स, तुम मेरे दिमाग में इतने घुसे हुए थे कि मुझे आर्मिन और रिया के अलावा कुछ नजर नहीं आया। So, are you आर्मिन और करण? जब भी कोई राइटर अपना मेन कैरेक्टर बनाता है तो उस कैरेक्टर के बहुत सारे शेड्स खुद अपनी जिंदगी से उठा लेता है। ऑफ कोर्स मैं करण ही हूं, लेकिन बहुत सारा करण आर्मिन में भी है। Well, मैं कभी राइटर नहीं बनना चाहती। मैं भी।
Who is that? My next contract. Anywhere.
say.